भारत की एक दवा कंपनी द्वारा बनाए गए सर्दी खांसी के सिरप पीने से पश्चिमी अफ्रीकी देश गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत की खबर के बाद हड़कंप मचा हुआ है। हड़कंप मचना जायज़ भी है क्योंकि मामला ही इतना गंभीर है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा होने के साथ साथ अब सवाल कई सारे हैं। आखिरकार कौन सी थी वो दवाइयाँ और क्या भारत के लोग भी उन दवाइयों का सेवन कर रहे हैं? उससे पहले हम आपको बताते हैं, WHO ने यह दावा करने के साथ ही इन सिरप का इस्तेमाल नहीं करने की चेतावनी जारी की है। इधर दिल्ली में केंद्रीय औषधीय मानक नियंत्रण संगठन ने भी मामले की जांच के आदेश दे दिए हैं। अब सवाल कई सारे हैं। अब आपके लिए हम ये पूरी स्पेशल रिपोर्ट लेकर आए हैं और आपको बताएंगे कि कौन सी वो कंपनी है, कौन सी वो दवाइयाँ हैं और क्या है वो केमिकल सब्सटेंस या वो फार्मूला जिसके कारण उन बच्चों की मौत हुई। इन तमाम सवालों के जवाब आपको हमारी इस वीडियो में मिलेंगे। बस आपसे हम निवेदन और अपील करते हैं कि आप हमारे साथ बने रहें। तो सबसे पहले आपको हम बताते चलते हैं कि हरियाणा में बनी खांसी की दवाइयों से 66 बच्चों की जो ज़िंदगी चली गई। हमने आपको बताया कि 4 कप सिरप पर WHO ने प्रतिबंध लगा दिया है। सबसे बड़ा सवाल यही बनता है कि कौन सी है वो कंपनी और दवाइयों का क्या नाम है और क्या आपके बच्चे तो नहीं ले रही है मौत की दवाई। सबसे पहले जानते हैं उन कप सिरप के नाम क्या क्या है। इन कप सिरप के नाम, क्योंकि नाम जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी हो जाता है कि ऐसा ना हो कि ये मौत की दवाइयाँ आपके घर रखी हुई है। तो सबसे पहले जो दवाई का नाम है उसका नाम है प्रोमेथाजिनोल ओरल सॉल्यूशन BP, मालिन बेबी कप सिरप, मैकॉप बेबी सिरप और मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप। ये 4 दवाइयाँ जो फिलहाल गाम्बिया देश यानी कि अफ्रीकी देश में जिनके सेवन से 66 बच्चों की मौत हो गई है। अब सबसे बड़ा सवाल आखिरकार क्यों हुआ ऐसा गाम्बिया में, ये आपके लिए जानना बेहद जरूरी हो जाता है। तो WHO ने इस पूरी घटना को लेकर 29 सितंबर को ही गाम्बिया में जो मौतें हुई थी उसके बारे में ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया को सूचित किया था। अब वो कौन से केमिकल थे जो इनमें हानिकारक थे, क्योंकि ये भी जानना बेहद जरूरी हो जाता है, क्योंकि दवाइयाँ तो ये बहुत पहले से बन रही हैं, पर इन दवाइयों में जो केमिकल जो सब्सटेंस का इस्तेमाल किया जाता है उसके कारण ये मौतें हुई है। यानी कि डाई इथाइलिन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की अधिक मात्रा होने के कारण उन बच्चों की मौत हुई। ये 2 केमिकल एक बार फिर आप बड़ा ध्यान से सुन लीजिए। डाई इथाइलिन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल की अधिक मात्रा होने के कारण गाम्बिया में अफ्रीकी देश में उन 66 बच्चों की मौत हुई। यही वो केमिकल हैं जो उन दवाइयों में मिलाए जाते हैं। अब इस केमिकल का जो स्वाद होता है वो मीठा होता है, इसलिए खांसी की दवाई मीठी होती है। आपने अमूमन सुना होगा जब बच्चे को आप घर में दवाई पिलाते हैं तो कहते हैं कि ये तो मीठी दवाई है, क्योंकि इस केमिकल का सब्सटेंस का इस्तेमाल दवाइयों में इसीलिए किया जाता है कि जो दवाई है वो उसमें मिठास आ सके। अब कमाल की बात तो ये है कि यह दवाई कई विकसित देशों में प्रतिबंध है। अगर इन दवाइयों की मात्रा में थोड़ी सी ज़्यादा होने पर ये केमिकल किडनी फेल हो सकता है। यानी कि जो ये हमने आपको 2 सब्सटेंस बताए जो विकसित देश हैं वहाँ पर ये दवाइयाँ प्रतिबंध है, क्योंकि अगर इनका फार्मूला या इनकी मात्रा बहुत थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ाने से ये शरीर के लिए बहुत हानिकारक हो जाती है और किडनी फेलियर के साथ साथ मौत होना भी स्वाभाविक है। बहुत सारी कंपनी इन दवाइयों का इस्तेमाल बच्चों की खांसी वाली दवाई में मिठास के तौर पर करती है। अगर इस दवाई का इस्तेमाल थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है तो ये बहुत हानिकारक हो जाती है, जैसे कि हमने आपको बताया। अब WHO ने इस पूरे घटनाक्रम पे क्या कहा? WHO ने कहा है कि आज तक कंपनी ने इन उत्पादों की सुरक्षा और गुणवत्ता की गारंटी नहीं दी है। इन केमिकल के कई सारे साइड इफेक्ट हैं, जैसे कि किडनी की समस्या, पेट दर्द, उल्टी, दस्त, पेशाब ना होना, मानसिक स्थिति में बदलाव आ जाना। इस तरह की इन केमिकल्स के रिएक्शन हो जाते हैं जो शरीर में हो जाते हैं। अब आपको हम बताते हैं कि वो कंपनी का नाम क्या है और कहाँ पर है वो कंपनी और कितनी ब्रांचेज इस कंपनी की इंडिया में। तो कंपनी का जो नाम है मैडेन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड स्थित ये हरियाणा में कंपनी है। इसकी 2 ब्रांचेस हैं और दोनों हरियाणा में। इसका हेड ऑफिस दिल्ली में है। अब ये जो दोनों दवाइयाँ हैं जो हमने आपको केमिकल बताई गाम्बिया भेजी गई थी, क्योंकि अब आपको हम ये भी बताएंगे, अभी आप हमारे साथ बने रहें, क्योंकि हम आपको ये भी बताएंगे कि आपके घर में तो ये दवाइयाँ नहीं है। तो WHO ने भारत सरकार से सूचित कर दिया था कि गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत हो गई है इन दवाइयों के इस्तेमाल से। अब इस पूरे प्रकरण में गाम्बिया ने उन दवाइयों जो सैंपल है उन्हें हरियाणा भेज दिया, वहीं हरियाणा ने उन सैंपलों को कोलकाता लैब में भेज दिया है।
जिससे कि जांच निष्पक्ष हो सके, क्योंकि ये मामला राज्य का नहीं है, मामला फिलहाल अब केंद्र सरकार के हाथ में है, क्योंकि मामला अंतर्राष्ट्रीय है। तो इसलिए इस पूरे प्रकरण की जो जांच है वो केंद्र सरकार के हाथ में। तो केंद्र सरकार भी चाहती है कि इस प्रकरण की निष्पक्षता से जांच हो। अब इस पूरे प्रकरण में सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिरकार ये दवाइयाँ तो काफ़ी पहले से बन रही हैं, तो फिर ये मौत अब कैसे हुई और वो क्या वजह है। अब जैसे हमने आपको शुरू में ही बताया था, डाई इथाइलिन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोन की अधिक मात्रा होने के कारण उन बच्चों की मौत हुई है। अब इन केमिकल्स के बारे में मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा, जिससे कि आपको ये पूरा प्रकरण और ये घटनाक्रम समझ में आएगा। जो ये केमिकल होता है ये कलरहीन होता है और इसमें कोई स्मेल भी नहीं होती है। इसका स्वाद मीठा होता है और ये पानी में आसानी से घुल जाता है। जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था, इस केमिकल का इस्तेमाल जो दवाई कंपनी है उसमें इस्तेमाल इसलिए किया जाता है जिससे कि उन दवाइयों में मिठास आ जाए और दवाइयों को घोलने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब इसकी मात्रा को लेकर विशेष ध्यान दिया जाता है, क्योंकि अगर इसकी मात्रा थोड़ी सी भी बढ़ा दी जाए तो ये किसी जहर से कम नहीं है। अगर हम बात करें आंकड़ों में, यानी कि आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि कितनी क्वांटिटी में ये सब्सटेंस दोनों, कितने इनका इस्तेमाल किया जाता है। 1 किलोग्राम, जी हाँ आप ध्यान से सुनना, अगर 1 किलोग्राम में महज 0.14 मिलीग्राम ये मिलाया जाता है। अब आप एक बार दोबारा सुन लीजिए, क्योंकि सब्सटेंस कितने खतरनाक हैं, क्योंकि जहर बनने के लिए पॉइंटों में अगर परिवर्तन हो जाए किसी वजह से, तो ये दवाइयाँ जहाँ आप खांसी जुकाम ठीक होने के लिए लेते हैं वहीं ये दवाई मौत का कारण बन सकती है। 1 किलोग्राम में महज 0.14 मिलीग्राम ये मिलाया जाता है, यानी कि 1 मिलीग्राम से भी कम। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना खतरनाक है सब्सटेंस। और वैसे अभी तक ये क्लियर नहीं हुआ है कि इन दवाइयों में कितना प्रतिशत ये केमिकल था, पर फिलहाल जो भी है जांच का विषय है। जांच आएगी, रिपोर्ट आएगी, उसके बाद ये मालूम हो जाएगा कि जो उन बच्चों की मौत हुई, मौत का सही कारण क्या था। अब हम आपको बताते चलते हैं कि अगर ये दवाइयाँ कोई लेता है और रिएक्शन क्या होता है, क्योंकि जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि आप लोगों ने दवाई ली हो और क्या पता ये लक्षण आपको फिलहाल हो। यानी कि इन दवाइयों के लक्षण 4 स्टेज में होते हैं। पहला जो फेज़ है, पहला फेज़ इस तरह है, पहले 2 दिन में आपको उल्टी, दस्त, पेट दर्द, दिमाग सुन्न पड़ जाना या फिर एक माइनर कोमा, इस तरह के सिम्टम्स आपको नजर आएंगे। जो इसका दूसरा फेज है, यानी कि तीसरे चौथे दिन किडनी फेलियर होना या यूरिन नहीं आना, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है एवं दिल की धड़कनें भी बढ़ जाना, इसमें इस तरह के लक्षण दूसरे फेज में दिखाई देते हैं। तीसरा फेज 5वें या 10वें दिन तक पैरालाइज हो जाना या व्यक्ति कोमा में जा सकता है। और अगर बात करें चौथे फेज की, जो बड़ा ही खतरनाक है, इसमें किडनी फेल होना और साथ ही साथ मौत होना भी दर्ज किया गया। ये 4 फेज हैं इस दवाई के सिम्टम्स अगर आपको नज़र आते हैं, साइड इफ़ेक्ट। और इसीलिए इन्हीं कारणों से, जैसे कि हमने आपको शुरुआत में बताया था, कई विकसित ऐसे देश हैं जहां पर ये दवाई यानी कि इस केमिकल का इस्तेमाल पूर्णतः बंद है, जैसे कि अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप कंट्री आदि में इस केमिकल का या जो इस केमिकल के मिक्सचर से जो दवाइयाँ बनाई जाती हैं वो फिलहाल पूर्णतः बंद है। अब आप सोच रहे होंगे क्या इस दवाई का ये पहला ऐसा मामला है? जी नहीं, इससे पहले भी कई इस तरह के मामले सामने आए हैं। अगर हम आपको बताएं, सन 1986 में मुंबई में इस दवाई के इस्तेमाल से लगभग 21 लोगों की मौत हो गई थी इस दवाई के सेवन करने से। वहीं जो दूसरा मामला है जम्मू कश्मीर का, 2020 में 20 बच्चों की मौत भी इसी कफ सिरप के पीने से हुई थी। अब आपके मन में सबसे बड़ा सवाल ये आ रहा होगा कि भाई साहब, जब ये दवाई इतनी खतरनाक है, जब ये दवाई इतनी जहरीली है और जब इस दवाई के इतने दुष्परिणाम हैं, जहां अभी अफ्रीकी देश में 66 बच्चे की मौत हो गई और इससे पहले भारत में भी कई तरह के इस तरह के प्रकरण देखे गए, तो फिर इस दवाई पर प्रतिबंध या बैन क्यों नहीं कर देते? तो भाई साहब, इसके पीछे की भी एक बड़ी दिलचस्प वजह है, क्योंकि वो भी जानना आपके लिए बेहद जरूरी हो जाता है। तो इसके पीछे की जो वजह भाई साहब ये है, क्योंकि इस दवाई का सस्ता होना, यानी कि इसकी स्थिति, कंडीशन और इसका प्राइस, दवाई को बैन न करने की वजह है ये। क्योंकि जो इस दवाई में जो हमने आपको ये 2 केमिकल्स बताए,
ये काफ़ी सस्ते पड़ते हैं। वैसे इन केमिकल के अलावा एक केमिकल है जिसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं, यानी कि प्रोपाइलाइन ग्लाइकोल का इस्तेमाल इन केमिकल के अलावा किया जा सकता है, परंतु ये केमिकल काफ़ी महंगा होता है, इसीलिए इस केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया जाता। तभी क्योंकि महंगा होने के कारण अगर इस केमिकल यानी कि प्रोपाइलाइन ग्लाइकोल का इस्तेमाल किया जाएगा तो दवाई काफ़ी महंगी हो जाएगी, और जब दवाई महंगी हो जाएगी तो अमूमन आम ग्राहक या एक आम व्यक्ति उस दवाई को नहीं ले सकता। इसलिए हम लोग क्या करते हैं कि भाई कंपनी पर छोड़ दिया गया है, कंपनी और डॉक्टर के विश्वास पर लोग छोड़ देते हैं कि भाई जब बड़ी कंपनी है या डॉक्टर ने लिखी है तो अच्छी लिखी होगी, डॉक्टर्स तो पढ़ाई कर रहे हैं, बस हम उन्हीं के भरोसे बैठ जाते हैं। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर पॉइंटों में फ़र्क आ जाए तो किसी की भी ज़िंदगी जा सकती है। अब हम आपको एक आंकड़ा बताते हैं, क्योंकि फार्मेसी का आंकड़ा भी आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है। आप सभी ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि भारत को दुनिया की फार्मेसी कहा जाता है। जी हाँ, फार्मेसी का किंग कहलाया जाता है भारत, क्योंकि भारत के जो आंकड़े हैं वो आपको हैरान करेंगे, और कहीं ना कहीं भारत की अर्थव्यवस्था में इन फार्मेसी कंपनियों का बहुत बड़ा योगदान है। जहां अफ्रीका के अंदर 372 कंपनी है, वहीं भारत में अकेले 10,700 निर्माता कंपनियां हैं। जी हाँ, 54 से अधिक देशों में 372 कंपनी हैं कुल जो दवाइयाँ बनाती है फार्मा की, और वहीं भारत में अकेले 10,700 कंपनियां दवाई बनाती है। अगर हम चाइना की भी बात करें तो चाइना में भी कुल 5,000 दवाई कंपनी है, और भारत को दुनिया की फार्मेसी कहा जाता है। भारत दुनिया के बड़े बड़े देशों को दवाई एक्सपोर्ट करता है, और आंकड़ों के अनुसार अगर व्यापार की बात की जाए तो 2013 में 20,596 करोड़ रुपए दवाइयों का एक्सपोर्ट किया था, और वहीं 2022-23 यानी कि फिलहाल वित्तीय वर्ष में जहां हम वर्तमान में जी रहे हैं, अभी जो आंकड़ा 50,000 करोड़ की दवाइयों का एक्सपोर्ट करने का है। अभी आप आंकड़ा अपने आप में एक बहुत बड़ा है, क्योंकि देश की अर्थव्यवस्था का भी सवाल है, इसीलिए भारत को फार्मेसी की दुनिया कहा जाता है। पर जो भी ये घटना हुई ये बड़ी निंदनीय है, और इस तरह की घटना नहीं होनी चाहिए। इसमें दवाई कंपनी, डॉक्टर्स को और तमाम लोगों को ध्यान रखना चाहिए, और आप लोग भी ध्यान रखें कि आप लोग किस कंपनी की दवाई ले रहे हैं और किस डॉक्टर से आप दवाई ले रहे हैं, क्योंकि आप लोग भी सावधान होने की आवश्यकता है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके इस वीडियो को आप शेयर कीजिए, जिससे कि अन्य लोगों तक भी ये वीडियो पहुंच सके। अब अंत में आपके मन में एक सवाल ये आ रहा होगा कि भाई साहब आपने पूरी रामायण बता दी, पूरी राम कथा बता दी कि कहाँ दवाई बनी, कितने की दवाई बनी, क्या इसमें सब्सटेंस था। अब सवाल ये है कि वो भारत में दवाई मिल रही है या नहीं मिल रही है, कि आपके घर में दवाई है या नहीं है। तो आप रिलैक्स हो जाइए, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। सबसे अच्छी बात इस दवाई की है, ये दोनों चारों दवाई मैंने आपको बताई, ये चारों दवाई भारत में नहीं है। जी हाँ, ये दवाइयाँ सिर्फ और सिर्फ बाहर जाने के लिए बनाई गई थी। भारत में इन दवाइयों का कोई इस्तेमाल नहीं है, और ना ही भारत में इन दवाइयों की किसी तरह की बिक्री की जाती है। तो आप लोगों को पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, आप लोग रिलैक्स रहें इस दवाई को लेकर। पर हाँ, अपना ध्यान रखें, सतर्क रहें, सावधान रहें। अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को कीजिए आप सब्सक्राइब, जिससे कि आपको हर खबर, हर वीडियो सबसे पहले मिल सके। तब तक के लिए आपको एक बार फिर नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।